क्या हम स्लाइम में भीगने से पहले बाहर निकल सकते हैं? बचाओ, कोई मुझे यहाँ से बाहर निकालो। मैं अब बहुत बूढ़ा हूँ। मेरे पास गुप्त हथियार है, कैंची। जल्दी, काम नहीं बन रहा। रस्सी केसो जैसी बहुत मोटी है। मुझे बाहर निकलने का रास्ता पता है। अब मुझे नकली दांत इस्तेमाल करने पड़ेंगे। मैं आखिरकार अब पूरी तरह से आजाद हो चुका हूँ। क्या? स्लाइम हम पर गिरने ही वाला है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि मैं पहले निकलूंगा तो फिर सब्सक्राइब करें अगर मैं पहले निकलूं। बस आजाद होने वाला हूँ। मैं भी।